अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम हाफ़िज़ मोहम्मद उस्मान ताहिर आपसे मुखातिब हूँ। आजकल के मौसम के मुताबिक अगर किसी छोटे बड़े को खांसी का, नज़ले का, ज़ुकाम का मसला होता है तो वो ये छोटा सा नुस्ख़ा इस्तेमाल करें। शहद, छोटी मक्खी का शहद हो बेरी वाला, वो 2 चम्मच शहद लें, उसमें 2 से 3 काली मिर्चें पीस कर मिक्स करें और 1 लीमू निचोड़ कर उसको अपनी उंगली के साथ अच्छे तरीके से खाएं और मुमकिन हो तो साथ नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बहुत ज़्यादा फ़ाका होगा और बहुत जल्द आप शिफा याब हो जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम।